हे गाइस आई एम प्रीक्षित एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाँ भाई, ये अपना मलिक साहब। राम राम भाई सारा ने। हाँ भैया, आज एक दो चीज़ करना आए हैं। पहला सेंटर में थोड़ा सा काम था, ऑलरेडी सेंटर में आने लग रहे हैं। उसके बाद आज तो हमने दिखा देंगे लाइव फिश मार्केट। हाँ भाई, उड़े थे आप लाइव फिश मतलब जिंदा मछली आकर इसका ये गोल्ड फिश वगैरह हॉर्न फिश ये सब एक बार दिखा दें। मैंने इंडिया में तो वैसे मतलब उधर नहीं यूँ को नहीं कि प्रॉपर दुकान हो, मार्केट लगता है पूरा प्रॉपर, तो इसलिए थोड़ा इंटरेस्टिंग सी चीज़ है, इसलिए दिखा देते हैं। अपना क्या बिगड़ा है, जान लग रहे मछली खरीदनी है। एक ऑलरेडी एक्वेरियम के अंदर मछली है मेरे पास, तो ना नीचे एलगी जमा हो जाएगा कई बार, तो वो जो मछली एलगी खाया कर वो लेने जा रहे हैं आज। तो एक बार सेंटर का अपना काम निपटा के चलते हैं। आप गलत साइड आगे चल सीधे चल पड़ांगे, कोई दिक्कत नहीं है। लो थोड़ा सा यो भाई अपना फिरना तो हमने देखा ही होगा, पाछली वीडियो जिसने नहीं देख रहा कि पाछली वीडियो देख लियो, बाकी सब सेट है। चलो आगे की चीज़ें देखो। इतने ये सीट्रस आगे देखो तो पैसे घेर दूँ वीडियो के चक्कर में। ये अपना फिरना के रास्ते पर अंदर लग रहे हैं, घूम रहे हैं। किसी ने अगर महंगे आईफोन खरीदना है तो सीट्रस आ जाए। सारा सामान मैंने आईफोन 7 प्लस तो आड़ते लिया था, उस दिन आया था जब। आईफोन एक्स सस्ता हो रहा है तो। झरने छोटे से के हैं, फुहारे झरने बोलूँ मैं भी। तो अपन ने इस दुकान में काम है, अंदर जाके इसमें एक दो चीज़ खरीद के उसके बाद उधर रीनक बोलते हैं मार्केट को इधर, तो उधर चलेंगे। मैं कंफ्यूज हूँ, S9 मतलब वो सैमसंग S10 लूँ वो लूँ क्या कर रहे हैं। वन प्लस ले ले भाई, सैमसंग वाला ना। सैमसंग का तो नवी बरत लिया, मैं बरत लिया। सैमसंग क्वालिटी दे दो बे। ये तो मेरे वाली बातें कैसे कर रहे हैं? नहीं फिर भी है। मतलब चलो अपनी चीज़ खरीद लूँ एक बार, उसके बाद फिर मिलते हैं। हाँ भाई, ले लिया अपना सामान सारा। अब टैक्सी करवाऊँगा, टैक्सी में जाऊँगा यार, काफ़ी दूर हो जाए। गर्मी भी बहुत ज़्यादा है इधर, इंडिया से ज़्यादा गर्मी लगती है वैसे। टेम्परेचर बताऊँगा तो कुछ और ही होगा। यूवी इफेक्ट ज़्यादा है। हाँ, ये अल्ट्रावायलेट इफेक्ट है ना, जो कती कातिल है वे, खतरनाक। आदमी ने इतना जल्दी टैन कर दिया ना, इधर का मौसम खतरनाक है बिल्कुल। तुम यू कहोगे तेरी शक्ल कौन देखनी, आगे का ही आप दिखा दे किसा है ना। चलो भाई आगे की सीन देखो। तो ये देखो कोई इफेक्ट नहीं है, अपने सारी दुकानें नॉर्मल खुल ली है। हाँ जाज लिया, वैसे गया नहीं है पर आड़त किसी ने मानी भी नहीं थी भी। यार मैंने एक न्यूज़ देखी, उस पर एक डॉक्टर था कोई MBBS इंडिया का, एक 15 मिनट की वीडियो थी, उस पर कह रहा था कि सब फ्रॉड है, चाल है अभी इस तरीके का। और इतने लोग मर गए। हाँ वही तो है, लोग वो लोग को मर रहे हैं, अलग अलग रीजन होता है। बोले वहम मारते हैं, वह मारते हैं लोग ने यार। बोला जो ये यूज़ कर रहे हैं ना अल्कोहल के प्रोडक्ट, ये वीक करेंगे बॉडी ने। क्यों ये क्यों कर वीक करते हैं? बोले वो सैनिटाइजर पापा पीवा थोड़ी है उसने ऊपर देन, फिर उसने उसकी 2-3 बार अच्छी भी लगी उन्हें। बोलो अगर आप मास्क लगा हुआ है, उसका साइज हो 300 नैनोमीटर, कोरोना वायरस का साइज है 100 नैनोमीटर। बोला कैसे मास्क प्रोटेक्ट कर सकता है मेरे पे? अरे थूकने तो करेगा। ये भी इतना थोड़ी, जब वायरस मास्क के लिए जांच के N95 का बता। पहुंच गए भाई अपनी डेस्टिनेशन पे। ये तारे भी अजीब लागू। क्या आगे को मैं अड़ रह गए। ये देखो इधर सारी चीजें की वो है। आज देख ला सारी चीज।
यह मंडी टाइप है इधर, तो रीना का बोलना है इस चीज में। कह दे उनका फालतू हो रहे तो आड़ दे जाएंगे, 50-100 ग्रेवन दे भी देंगे। अरे मारा बतेरे ये सारी चीज सर को कैसे मिलेगी इधर? पूरी पाल रखी है ये सेंटर मार्ड पे पकड़ के लिया हुआ है। हाँ फोटो खिंचवा हुआ है। जूसा ही तो है। ओ भाई ओरिजिनल पिट है। गोल्ड फिश वगैरह। हाँ गोल्ड फिश है ये भी। बंद होना चाहिए। 2 बजे 3 बजे बंद हो जाए। ये देख बे यो केस होता है, यो असली है इतनी बड़ी। कोमोडो ड्रैगन कोमोडो ड्रैगन को है। आज आगे चलेंगे एक और खरीदना है केस होता है। ये उम्र बड्डी होती है। और यार मैंने पूछना पूछूं कैसे क्या बोलूं यार, हिंदी में भी नहीं पता मुझे तो पूछूं। एलगी ने क्या बोला? एलगी ने सर्च कर ले, इसका ट्रांसलेट कर ले मतलब। चल एक बार आगे दिखा दूं कि मैं होता है इंदर है। ये तो बाकी एक्वेरियम बेचने लग रहे हैं। ओह कितनी बड़ी, ये तो बड़ी है हमारी तो यार, जब मर जाए इधर की मछली तक। पर ये जेल सी हो रही है ना, छोटे से में इतनी ज्यादा मछली डालते हैं। हाँ देखिए इतने से एक्वेरियम में इतनी बड़ी बड़ी मछली। मन ने जो चाहिए वो कड़ा है। इसी चाहिए मैंने, इसी ब्रश से। हाँ तो ले ली यार, ये वाली मछली लेनी थी। एक ही लिया, वैसे अभी दिख नहीं रही होगी अच्छी तरह, बाद में घर जाके दिखा दूंगा। ये पता है क्या है, मेरे पास ऑलरेडी एक्वेरियम है, उसके अंदर जो एल्गी जम जाती है ना वो वाली मछली ली है। एक ही नफ है क्योंकि ज़्यादा बड़ा एक्वेरियम नहीं है, उसमें बस 6-7 ही मछली है, छोटी छोटी है कि गोल्ड फिश। तो ये जो खाना हमसे ज़्यादा डल जाता है ना, आज तक राइट अमाउंट नहीं पता है, तो वो सिर्फ जो बचा हुआ खाना बचता है ना सिर्फ वो खा लेती है ये वाली मछली, इसलिए ले रखी है। चलो बाकी आज की वीडियो इतनी थी, फिर सब्सक्राइब कर दिया करो। तो बस ठीक है, मिलते हैं इसी किसी अगली सी वीडियो में। लो भाई मछली करेगी पक्का आज तो हमने।